मक्का की खेती को आसान करने के लिए आ गया छोटा मक्का थ्रेसर, जो घंटे में 8 कुंटल से ऊपर दाना निकलता है और सिंगल फेस घरेलू बिजली में चलता है। इस थ्रेसर में मक्का का अवशेष लेरा भी नहीं टूटता है और दाना भी एकदम साफ निकलता है। घरेलू बिजली कनेक्शन में चलने के कारण यह मक्का थ्रेसर क्षेत्र के किसानों की पहली पसंद बना हुआ है। पैसा कम होने पर आसान मासिक किस्तों में फाइनेंस तथा बिहार सरकार द्वारा सब्सिडी भी उपलब्ध है। फाइनेंस करवाने के लिए अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड साथ लेकर आए। लेने के लिए नीचे दिए गए पते पर संपर्क करें। किसान एजेंसी 0 माइल दादरपुर रोड, होंडा मोटरसाइकिल एजेंसी के सामने। 0 माइल से बैरिया आते समय 0 माइल गोलंबर से आधे किलोमीटर दाहिने साइड में पहले पेट्रोल पंप के 10 कदम आगे मुजफ्फरपुर।